भाई हमारे प्रैक्टिकल के अंदर ऐसा कुछ हो जाएगा ये तो हमने कभी सोचा नहीं था। तो भाई दिन की शुरुआत होती है भाई कॉलेज पहुंचने के साथ, कॉलेज के अंदर आ जाते हैं भाई, लैब के अंदर बिल्कुल तैयार बैठे हुए होते हैं। लेकिन भाई तभी पता लगता है भाई जिस मैम का आज प्रैक्टिकल होता है वो वाली मैम तो आज आई नहीं है। भाई फिर क्या था, भाई मैम ने आधा प्रैक्टिकल तो लिया दूसरी वाली मैम ने, उसके बाद भी छुट्टी हो जाती है। और भाई छुट्टी के बाद भाई हम बाहर निकल के देखते थे भाई मौसम बहुत ज्यादा ही बढ़िया रखा है। ऐसे मौसम में भी घर जाने का मजा ही आ जाता है। उसके बाद फटाफट से भी दोस्त आ देता है बस स्टैंड पे, बस स्टैंड पे भी उतर के भाई मैं जाता हूँ घर की ओर वापस। लेकिन भाई आज के लोग में सिर्फ इतना ही नहीं है, क्योंकि भाई घर जाते जाते भी हमारी डेट शीट है वो भी आ चुकी है। अभी एग्जाम की तैयारी भी शुरू करनी है। तो भाई आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं करता हूँ अपनी एग्जाम की तैयारी।